Hello kids, now we will talk to sounds means phonics means pronunciation या किसी भी वर्ड को कैसे रीड किया जाता है, उसकी आवाज़ क्या होती है, कैसे उच्चारण होता है, क्या होता है। लेट्स स्टार्ट। हिंदी में आप जानते हैं 11 स्वर होते हैं और 33 व्यंजन होते हैं, लेकिन इंग्लिश में A to Z केवल 26 लेटर्स होते हैं। तो इतने सारे हिंदी में जो अलग अलग साउंड है उनको केवल इंग्लिश में 26 लेटर्स से कैसे मैनेज किया जाता है, तो कैसे हम हिंदी के नामों को इंग्लिश में लिखते हैं, चलिए जानते हैं। हिंदी में क के लिए इंग्लिश को के से रिप्रेजेंट करते हैं। ख KH, ग जी, घ GH, च CH, छ CHH, ज जे, झ JH, ट टी, ठ TH, ड डी, ढ DH, त टी, थ TH, द डी, ध DH, न N। प पी से फ PH, ब बी, भ BH, म M। य Y से र R, ल L, व के लिए V और W, श के लिए SH, स के लिए SH, ह के लिए क्ष के लिए KSH, त्र के लिए TR, ज्ञ GY। संयुक्त व्यंजन के लिए मिक्स लेटर्स हैं जो हम आगे 2 लेटर्स में भी सीख सकते हैं। अब हम इन सभी को अगर ध्यान से देखेंगे तो प्रथम वर्ण और थर्ड लाइन के जो वर्ण हैं उनका साउंड डिफर है। सेकेंड और फोर्थ लाइन में जो पहले वर्ड्स यूज़ हुए हैं, लेटर्स यूज़ हुई हैं, उन्हीं के साथ में H लग करके साउंड क्रिएट किया जाता है या इंग्लिश में लिखा जाता है। अब इसमें ट वर्ग और त वर्ग के जो उच्चारण हैं वो टोटली सेम है इंग्लिश लिखते समय। अब आती है वोवल्स यानी कि स्वरों की बारी, जो मात्रा के रूप में हिंदी में लिखे जाते हैं, लेकिन इंग्लिश को उन्हें लिखने के लिए लेटर्स ही यूज़ में लिए जाते हैं। अगर किसी वर्ड में कोई मात्रा नहीं है तो हम उसके साथ में ए लगाते हैं। आ है तो डबल ए लगता है, लेकिन अगर आ मात्रा के फॉर्म में आया है तो सिंगल ए भी लगता है। ई की मात्रा के लिए छोटी ई के लिए आई, बड़ी ई के लिए डबल ई, छोटे ऊ के लिए यू, बड़े ऊ के लिए डबल ओ, री के लिए आर आई, ए से एड़ी के लिए ई, ऐ के लिए ए आई, ओ के लिए ओ, औ के लिए ए यू, अंग के लिए ए एन, अह के लिए ए एच लगाया जाता है। अब जल्दी जल्दी लर्न कीजिए और नेक्स्ट वीडियो अपलोड करके फटाफट इंग्लिश लिखना सीख जाइए। बाय बाय।